ओ मोटी, ओ मोटी। ये मुझे रोज रोज मोटी कहता है। अगर इसने अब की बार कहा ना तो इसके पापा को बता दूंगी। ओ मोटी। रुक, तुझे अभी बताती हूँ। चल। जब भी मैं इधर से जाती हूँ ना, ये मुझे रोज चिढ़ाता है मोटी मोटी कहकर। अच्छा, फिर चिढ़ाएगा? यस, अब मजा आएगा इसको। तेरी तो कल